नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आदित्य। दोस्तों, आज हम बात करते हैं भारत की सबसे छोटी रेलगाड़ी के बारे में। यूँ तो भारतीय रेल दुनिया की सबसे लंबी रेल नेटवर्क में से एक है, जिसमें रोजाना करोड़ों यात्री सफ़र करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इन ट्रेनों के अलावा भी भारत में एक खास ट्रेन है, जिसे देश की सबसे छोटी ट्रेन होने की उपाधि प्राप्त है। क्या आप जानते हैं कि भारत की सबसे छोटी ट्रेन किस राज्य में चलती है? अगर नहीं तो चलिए मैं आपको सबसे छोटी ट्रेन के बारे में बताने जा रहा हूँ। भारत की सबसे छोटी ट्रेन केरल राज्य में है। इसमें केवल 3 ही बोगियां हैं, जिसमें कई बार ऐसा लगता है कि पटरी पर ट्रेन नहीं, खाली इंजन दौड़ रहा है। यह ट्रेन रोजाना सुबह और शाम के वक्त कोची टर्मिनल से एर्नाकुलम के बीच दौड़ती है। इस ट्रेन का रूट भी बेहद ही छोटा है। ये केवल 9 किलोमीटर का सफर तय करती है। इसकी रफ्तार भी साइकिल जैसी है। देश की सबसे छोटी ट्रेन 9 किलोमीटर का सफर 40 मिनट में पूरा करती है। बीच में यह एक स्टेशन पर भी रुकती है। वैसे इसमें करीब 300 यात्रियों की बैठने की क्षमता है, लेकिन इसमें बहुत ही कम लोग सफ़र करते हैं। इस ट्रेन को सन 2018 में चालू किया गया था, पर दोस्तों अभी जैसा कि बताते हुए फिलहाल ये ट्रेन बंद होने की कगार पर है। दोस्तों, ऐसे ही अमेजिंग जानकारी के लिए हमारे चैनल से जुड़ रहिए। दोस्तों, अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को शेयर, सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो पे। तब तक के लिए धन्यवाद।